दोस्तों फिर से स्वागत है नए वीडियो में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ब्लूटूथ स्पीकर। इस वीडियो में करेंगे इसके अनबॉक्सिंग और देखेंगे कैसा है स्पीकर और क्या क्या फीचर्स आपको स्पीकर में मिल रहा है, और देखेंगे ऑनलाइन में स्पीकर आपको कितने का पड़ेगा और इस बजट में आपको स्पीकर लेना है या नहीं वो भी बताएंगे। ये सब जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद बेल आइकन को दबाना मत भूलना। आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। चलिए देख लेते हैं। बोट का स्पीकर है। बोट बहुत ही अच्छा कंपनी है। मॉडल नंबर है स्टोन 200। पैकेट बहुत ही अट्रैक्टिव है और बहुत ही अच्छा है। बैक साइड में देखने को मिलेगा ब्लूटूथ स्पीकर, स्टॉक प्रूफ, वाटर रेजिस्टेंट, 3 वाट का स्पीकर है और अप टू 10 आवर्स आप स्पीकर से गाना प्ले कर सकते हैं। इसका मतलब आप स्पीकर को फुल चार्ज करेंगे तो अप टू 10 घंटा आप स्पीकर से गाना प्ले कर सकते हैं। वाटर रेजिस्टेंट मतलब बारिश के मौसम में भी आप स्पीकर से गाना प्ले कर सकते हैं। ये वाटर रेजिस्टेंट है। चलिए पैकेट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आपको एक वारंटी कार्ड मिल रहा है। 1 ईयर के वारंटी कार्ड आपको मिल रहा है। यहाँ पर आपको छोटा सा मैनुअल गाइड मिल रहा है, आप कैसे स्पीकर को प्ले करेंगे, यूज़ करेंगे। साइड में रखते हैं और देख लेते हैं कंटेंट में और क्या क्या है। चलिए स्पीकर बाहर निकालते हैं। यहाँ पर देख लेते हैं स्पीकर आपको 2-3 कलर में मिल जाएगा। स्पीकर बहुत ही हार्डी है और ये रबर का है। आप इसे हैंगिंग करके भी गाना सुन सकते हैं। यहाँ पर एक पोर्ट है, आप इसे टाइप आउट भी कनेक्ट कर सकते हैं। और ये रबर का है, ये प्लास्टिक टाइप का रबर का है। यहाँ पर आपको एक चार्ज देने का कॉर्ड मिल रहा है और एक 3.5 mm का जैक यहाँ पर आपको मिल रहा है। और में आपको 4 स्विच मिल रहा है। एक ऑन ऑफ का है, एक वॉल्यूम का की प्लस माइनस का है और एक कॉल रिसीव करने का और गाना पॉज करने का यहाँ पर आपको स्विच मिल रहा है। चलिए इसको साइड में रखते हैं। चलिए देख लेते हैं। यहाँ पर आपको चार्ज देने का एक कॉर्ड मिल रहा है और 3.5 mm का एक जैक आपको मिल रहा है। चलिए गाना प्ले करके देखते हैं वॉल्यूम कैसा है। चलिए स्पीकर को ऑन कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए एक ब्लू लाइट ब्लिंक कर रहा है, इसका मतलब ये सर्चिंग कर रहा है ब्लूटूथ। मैं ब्लूटूथ ऑन कर लेता हूँ। देखिए ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा। पहली बार आपको कनेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ऑटोमेटिक ये कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपको नोटिफिकेशन भी आपको मिल गया है। चलिए म्यूज़िक प्ले करते हैं। मेरा ही वीडियो मैं प्ले करता हूँ। देखिए मैं फुल वॉल्यूम देता हूँ। जियो गीगा फाइबर, जिस सर्विस का इंतजार पूरे देश को था। इस वीडियो में आपको जियो गीगा फाइबर के बारे में बताऊंगा और कौन से प्लान आ रहा है उसके बारे में बताऊंगा। 3 महीने इसका और एक फीचर्स है, आप ब्लूटूथ डिस्कनेक्ट कर देंगे और स्पीकर को बंद करना भूल जाएंगे तो ये 5 या 10 मिनट के अंदर ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। स्पीकर का बजट आपको 1100 रुपये पड़ेगा। ये आपको अमेजोन और फ्लिपकार्ट में मिल जाएगा।
मेरा मानना है इस बजट में स्पीकर बहुत ही अच्छा है। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहीं से जाके देख सकते हैं। और इस बजट में स्पीकर बहुत ही अच्छा स्पीकर है। ये स्पीकर आपको 10 आवर्स बैकअप देगा। स्पीकर में आपको वाटरप्रूफ भी मिल जाएगा। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना। उसके बाद नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना। फिर से मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। अच्छे से रहिए, सबको अच्छे से रखिए। धन्यवाद। और स्पीकर का रिव्यू मैं 2 दिन में डाल दूँगा।